ये 4 मॉसफेट का टेप है, इसकी सप्लाई खराब हो गई है, इसकी प्रिंट भी जल गई है, कंडेंसर भी बस्ट हो गया है। शायद इसके प्लस और माइनस वायर को गलत लगा दिए होंगे। पहले इसकी प्रिंट को जंपर वायर से जोड़ देते हैं। इसमें कंडेंसर 2200 मीटर्स F35 वोल्ट का लगेगा। ये कंडेंसर 12 वोल्ट की सप्लाई पर लगा हुआ है, इसकी जगह नया कंडेंसर सेम वैल्यू का लगा देते हैं। अब सप्लाई की 12 वोल्ट चेक करते हैं, इसके आउटपुट पर प्लस और माइनस वोल्टेज भी ओके है। सप्लाई को फिट कर दिया है। ये बीटी पैनल भी खराब है, इसको निकाल कर इसकी जगह दूसरा बीटी पैनल लगा देते हैं। स्पीकर को जोड़कर टेप चेक करते हैं। धन्यवाद।